हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज आपके सामने कुछ पेश किया है। आज आज मैं कोई कविता नहीं सुना रही हूँ, ना कोई कहानी, ना कोई किस्सा। आज जो कहूँगी वो सिर्फ मेरे, आपके और हम जैसे कई दिल के किसी कोने से निकला हुआ एक टुकड़ा होगा। शायद आप सब उसे खुद से रिलेट कर पाए। तो ज़्यादा समय ना गवाते हुए बढ़ते हैं दिल के टुकड़े के हर एक टुकड़े को समेटने के लिए। कहते हैं मोहब्बत फूल की तरह होती है, खुशबू बिखेरती है, लेकिन मुरझाने से पहले नहीं बताती कि वो बिछड़ने वाली है। कहते हैं मोहब्बत एक पौधा है जिसे नमी भी चाहिए, धूप भी चाहिए और इंतजार भी। लेकिन मेरी मोहब्बत रेत पर बीज बोने जैसी थी, जहां मैंने हर रोज उम्मीद का पानी डाला, मगर उगती रही सिर्फ तन्हाई की दरारें। मेरी मोहब्बत भी कुछ ऐसी थी जैसे रेगिस्तान में बरसात की एक फुहार, जो धरती को छूते ही खुद में ही सूख गई। वो आई थी मेरे जीवन में जैसे किसी उजड़े मंदिर में अचानक घंटियों की आवाज गूंज जाए, जैसे वीराने में पहली बार गुलाब का रंग खिल जाए। मैंने उसे छूने की कोशिश नहीं की, बस उसकी आहट को सीने से लगा लिया, जैसे कोई प्यासा बारिश की खुशबू से ही अपने होठों को भिगो ले। जैसे वीराने में पहली बार कोई परिंदा चहका हो, जैसे सूखी नदी के किनारे अचानक कोई कंचन की लहर उठी हो। मैंने उसे पाया भी नहीं था, बस महसूस किया था। वो हंसती थी जैसे बरसों सुनी रही घाटी में पहली बार कोयल बोली हो। वो मुस्कुराती थी जैसे चांदनी बिन बुलाए आंगन में उतर आई हो। उसकी मुस्कान में ऐसा जादू था जैसे धूल भरी राहों पर अचानक इंद्रधनुष उतर आया हो। और मैं उसे देखती थी जैसे कोई दरवेश अपने खुदा को देखता है, बस दूर से, बस चुपचाप। लेकिन मोहब्बत में सिर्फ रंग नहीं होते, कभी कभी स्याही भी उतरती है। और हमारी कहानी की स्याही किस्मत के आंसुओं से धुलती चली गई। हमारी कहानी जैसे आधे लिखे खत की तरह थी, जिसे ना उसने पूरा किया ना मैंने फाड़ा। मोहब्बत सिर्फ चाहने से नहीं होती, कभी कभी किस्मत भी दखल देती है। जैसे बारिश के वक्त कोई छतरी खुद पे खुद उड़ जाए। हमारे बीच जो था वो कोई रिश्ता नहीं था, बस एक एहसास था, जैसे आंखों में आकर ठहरी कोई अनकही दुआ। हमारे बीच एक अदृश्य दीवार थी जिसे ना वो तोड़ सकी ना मैं गिरा सकी। वक्त गुजरा और एक दिन वो चली गई, बिल्कुल वैसे ही जैसे धुआं अपनी खुशबू छोड़कर हवाओं में गुम हो जाता है।
ना शिकायत ना विदाई, बस एक चुप्पी छोड़कर, ऐसी चुप्पी जिसमें धड़कनों का शोर भी डूब गया। उसके बाद मैं हर रोज खुद को समझाती रही, जैसे कोई टूटी नाव समुंदर से कहती हो, मैं ठीक हूँ, मुझे किनारा नहीं चाहिए। मैंने उसे रोकने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मैं जानती थी कुछ चीजें सिर्फ यादों में ही अच्छी लगती हैं, जैसे अधूरी कविताएं या टूटी चूड़ियां। आज भी जब मैं उस मोड़ से गुजरती हूँ तो लगता है जैसे हवाओं ने अब भी उसकी हंसी बचा रखी है। कभी उसकी हंसी याद आती है तो लगता है जैसे दिल के भीतर कोई टूटा हुआ सितार बज उठता हो। कभी उसकी आंखें याद आती हैं तो लगता है जैसे वीरान हवाओं में कोई अनसुना गीत गूंज रहा हो। वो चली गई थी, लेकिन उसकी यादें नहीं गई। जैसे मंदिर के टूट जाने पर भी आरती की गूंज कहीं गुम नहीं होती। अब मेरी मोहब्बत किसी जली हुई किताब का आखिरी पन्ना बन गई है, जिस पर शब्द नहीं होते, बस राख होती है। मेरी मोहब्बत अब किसी किताब के धुंधले पन्नों में बंद कोई सूखा गुलाब बन गई है, जिसे छूते ही एक धूल की परत उड़ जाती है, और हर परत के साथ मेरी रूह भी थोड़ी और टूट जाती है। कभी कभी लगता है हम मोहब्बत नहीं करते, बस उसकी राख को सीने से लगाए घूमते हैं, जैसे कोई साधु बुझी हुई अग्नि में भी कोई जली हुई आरती ढूंढ रहा हो। रिश्ते भी कभी कभी मोम के घरौंदे होते हैं, जहाँ प्यार की आंच से ही दीवारें पिघलने लगती है, और हम बस हाथों में कुछ टूटी दीवारें लिए खुद को छांव देने की नाकाम कोशिश करते रहते हैं। मोहब्बत की राख को संभालते हुए कभी कभी इंसान खुद भी एक अधूरी कहानी बन जाता है, बस एक कहानी। थैंक यू गाइस।